हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल। तो फ्रेंड्स अभी हम जा रहे हैं टीवीएस के सर्विस सेंटर। तो हैंडल बहुत इरिटेट कर रहा है, आवाज़ इसमें जो है ना थोड़ा सा भी जर्क में जाता है तो आवाज़ थोड़ा सा अजीब तरह से आवाज़ आता है। ये चीज़ से मैं लगभग 2 या 3 महीने से परेशान हूँ। बट कल मैं गया था सर्विस सेंटर, अखिलेश भाई ने बताया था कि आप कल आओ, 1-1.5 घंटा का समय लेके मैं कर दूँगा, ये सब सही हो जाएगा। तो वो भी स्टीयरिंग व्हील चेंज करेंगे। तो सबसे बड़ी गलती मैंने कर दिया था कि लोकल में ही चेंज करवाया था। लोकल मिस्त्री भी क्या किया था कि सामान भी लोकल ही लगा दिया था। तो अभी फटाफट पहुंचते हैं टीवीएस का सर्विस सेंटर। इसमें मैं फील कराया था रिलायंस से पेट्रोल, 130 रुपये का लिया था। तो उन्होंने दिया था 1.56 लीटर, 57.4 किलोमीटर चला है। तो इसे भी देख लेते हैं। अब हम रिजर्व कर लेते हैं इसको। फ्रेंड्स इसमें जो है माइलेज आया है 36.7। तो ये जगह पे बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट होता है, हर साल 1, 2, 3 एक्सीडेंट भयंकर होता है भाई। नाम है अभिनंदन टीवीएस। तो फ्रेंड्स बात ऐसा हुआ कि यहाँ पे सामान है ही नहीं हैंडल का। तो अभी हम जा रहे हैं रिटर्न, आते हैं 2 घंटा लगभग लगेगा। A few moments later. फ्रेंड्स यहाँ पे था 23 और नीचे में 19। तो यहाँ से आवाज़ आने का कारण है जो कि भैया बता रहे हैं, यहाँ पे ये चीज़ रहता है। ओके, तो ये जो है हल्का ठक ठक कर रहा है, तो यही आवाज़ करता है। ओके, तो भैया यहाँ पे ये बता रहे हैं कि ये जो बैठता है यहाँ पे, तो इससे पहले अभी जो दाग दिया गया है, इससे पहले क्या होता था कि ये यहाँ पे बैठ के ये पूरा ढक ढक कर रहा है। तो ये इनका कहना है। आपका नाम भैया? टिंकू, जो कि अभिनंदन टीवीएस में मिल जाएंगे तेघरा में जो है। तो इनका काम मेरे को काफ़ी सही लगा। थैंक यू भैया। तो भैया बता रहे थे कि यही जो है बोल्डेसर इसमें मतलब कॉन्सेप्ट, इसी से काम चल जाएगा। जो अभी मैं लेके आया था उसका कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये सब बॉल चेंज होगा। तो फ्रेंड्स मॉर्निंग से परेशान हूँ। ओके, तो 2 बार मैं गया था रिटर्न करने के लिए सामान। और एक बार क्या हुआ था कि BS4 का मैं लेके आ गया था पूरा सेट, जो कि भैया बताए थे कि ये BS3 में नहीं लगेगा, क्योंकि BS3 में ऊपर में एक छोटी गोली रहती है और नीचे में बड़ी गोली। 372 रुपीज़, लेकिन वो मेरे को दिया था 360 में। 23 है इसमें। तो डिस्क कैलिपर लग गया, बच्चा है व्हील लगना। उसके बाद देखते हैं भैया अगर टाइप इट कर दिए सही तब तो फिर ठीक है, और भी ज़्यादा बढ़िया। तो यही है अखिलेश भैया जिनसे कल बात करके हम गए हुए थे। तो भैया आप बताइए अपने बारे में कुछ। कुछ भी बताइए। जा रहे हो यूट्यूब पे जा रहे हो। तो इनका काम जो है ना, ये 2 बंदे रहते हैं यहाँ पे, तो काम इनका बहुत अच्छा लगा हमको। लेकिन यहाँ पे जो है ना भैया को जो बोलते हो आप, जो बोलोगे वो करके देंगे, और जितना भी होगा वो खुद से ही करके दे देते हैं। फ्रेंड्स ये है एग्जॉस्ट और ये है इनलेट। तो अभी टिंकू भैया कर रहे हैं टाइप इट का एडजस्टमेंट। ये क्या बता? आवाज़ पूरा का पूरा चेंज हो गया भाई साहब। टिंकू भैया काम आपका बहुत अच्छा है। सही वीडियो नहीं बना। तो भैया बोले एक बार जर्क में चला के देखो, अगर हो गया तब तो फिर ठीक है। पेड कर दिए हैं, निकलते हैं। बाय भैया।
तो इन लोगों के साथ कम्युनिकेशन भी अब बहुत अच्छा लगा मुझे। और बेगूसराय में तो क्या होता कि बस बता दो, क्या बताएं, कुछ नहीं बोल सकते भैया उसके बारे में हम। मेरे को बहुत इरिटेट तो अभी इस रोड में मालूम पड़ेगा कि हैंडल इसका कैसा है। ओके, तो अभी ये रही, वाह, फर्स्ट पास, सेकंड नॉट पास, हल्का आवाज़ है ही। एक यस भाई, तो इनके काम से हम 100% संतुष्ट हैं। ओके, तो अगर आप बरौनी या बेगूसराय से हो तो एक बार तेघरा में जो है अभिनंदन टीवीएस, वहाँ पे आके सर्विस करवा लो। कॉस्ट भी कम रहेगा और सर्विसिंग भी जो है काफ़ी अच्छा होगा, अगर आप मुझे मानते हो तो। नहीं तो फिर जहाँ पे आप लोगों को पसंद है वहाँ पे आप करवा ही रहे हो तो कोई दिक्कत है नहीं, क्योंकि इन लोगों के काम करने का तरीका जो मैं देखा ना वो थोड़ा सा अलग टाइप का था। तो थैंक यू टिंकू भैया एंड अखिलेश भैया। तो फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।